दुनिया के कुछ लोग एक अजीब सी आवाज सुनते हैं, लेकिन जब टेस्ट किया गया तो साउंड का कोई सोर्स ही नहीं था। दुनिया के कुछ शहरों में लोग अजीब सी साउंड सुनते हैं, जैसे कोई इंजन लो फ्रीक्वेंसी में चल रहा हो, लेकिन जब टेस्ट किया गया कोई सोर्स नहीं मिला। इस साउंड को कहा जाता है द हम। यूके, न्यूजीलैंड, यूएसए और कनाडा के हजारों लोग इस साउंड की कंप्लेन कर चुके हैं। कुछ कहते हैं कि ये अर्थ के अंदर से आ रही वाइब्रेशन है। कुछ लोग कहते हैं ये मिलिट्री एक्सपेरिमेंट या माइंड कंट्रोल वेपन हो सकती है। सबसे खौफनाक बात तो ये है, सिर्फ कुछ ही लोग इस हम साउंड को सुन सकते हैं और बाकी लोगों को इस तरह का कुछ भी सुनाई नहीं देता। साइंस आज तक इसका जवाब नहीं दे पाई। तो क्या ये आवाज किसी और डायमेंशन से आती है? इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।